कॉलेज स्टूडेंट के लिए ये 3 बाइक जो आपकी कॉलेज में रिस्पेक्ट 100 गुना बढ़ा देगी। और सच्ची में लास्ट वाला बाइक तो इतना महंगा है जिसको खरीदने में कॉलेज टीचर का भी घर चला जाएगा। लेकिन उससे पहले अगर आपकी फेवरेट बाइक इस वीडियो में आएगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो नंबर 1 पर आती है BMW S1000 RR और इसका स्टार्टिंग प्राइस 20,70,000 है। नंबर 2 पर आती है हम सबकी फेवरेट कावासाकी निंजा H2R जिसका स्टार्टिंग प्राइस 80 लाख रुपए है। नंबर 3 पर आता है इन दोनों का सरदार डुगाटी सुपर लेक्रा V4 और इसका स्टार्टिंग प्राइस 1,40,00,000 रुपए है।